एक छोटी चिड़िया उड़ते उड़ते बिजली के तार से टकरा गई। उसका एक पंख घायल हो गया। बाकी चिड़िया दूर से देखती रहीं। उड़ नहीं पा रही थी, जमीन पर फड़फड़ा रही थी। तभी एक छोटा बच्चा उसे धीरे से उठाकर घर ले गया। पानी दिया, दाना दिया और कपड़े से पंख बांध दिया। कुछ दिनों बाद चिड़िया उड़ने लगी। उड़ते उड़ते वो रोज उसी बच्चे की खिड़की पर बैठती। कभी कभी आजादी लौटाने से रिश्ता बन जाता है।